हेलो फ्रेंड्स, आज हम नई प्रॉब्लम और उसके सलूशन के साथ। ये ब्रदर का प्रिंटर है DCP-L2541GW। इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, जब भी हम इसको ऑन करते हैं तो देखिए इसमें नॉइज़ प्रॉब्लम आ रही है। मैं आपको पीछे से दिखाता हूँ। मैं दोबारा फिर चेक कराता हूँ। देखिए चलिए फ्रेंड्स, चेक करते हैं ये क्यों प्रॉब्लम आ रही है इसकी। सबसे पहले हमने क्या करना है, इसकी ये जो डुप्लेक्स ट्रे है उसको बाहर निकाल लीजिए। ये चेकिंग करने का मेथड है, पहले हम इसको चेक करते हैं। इसमें भी गियर लगे होते हैं, कई बार ये भी ख़राब हो सकते हैं। देखिए आवाज़ बिल्कुल बंद हो चुकी है। फिर एक बार रिपीट करता हूँ। ये देखिए गियर की बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही। अब स्मूथ चल रहा है हमारा प्रिंटर। यानी कि हमारी डुप्लेक्स ट्रे में जो गियर लगे हैं वो ख़राब हो गए हैं इसके। ये देखिए बिल्कुल आवाज़ नहीं है। मैं दोबारा ट्रे लगाता हूँ, फिर मैं दोबारा ट्रे लगाई मैं इसकी, मैं फिर आपको चेक कराता हूँ। ये देखिए फिर आवाज़ आ रही है इसकी। मैंने गियर निकाल दिए और ये देखिए इसकी आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो हमने क्या करना है फ्रेंड्स, या तो ये जो ट्रे है ये पूरी बदली जाए, या हमने क्या करना है, इसके ये गियर आते हैं हम ये गियर बदलेंगे। मैं आपको दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप। ये गियर हम चेंज करेंगे। इसमें दो गियर हैं, एक ये और एक ये। हम खोल के इसको चेंज करेंगे। हमने ये गियर निकालना है। ये निकालने के लिए रोड
फिट हो। तो चलिए फ्रेंड्स इसको चेक करते हैं। ये देखिए बिल्कुल नॉइस फ्री हो गई है, कोई आवाज़ नहीं है इसमें। जैसे टक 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 की कल आवाज़ आ रही थी वो बिल्कुल बंद हो चुकी है। ठीक है फ्रेंड्स, ये गेयर इसके ख़राब हो चुके थे, ये हमने चेंज कर दिए। Thanks for watching. Please subscribe my channel, like and share. Thank you.